फिर भी इसलिए रखनी चाहिए कि 15 लाख की सेना लेकर आने वालों के साथ मराठा क्या करते हैं ये पता चले। लेकिन वहां पर कौन जाए, ज्यादा से ज्यादा हो जाए जिसको ये करने के लिए टांग ऊपर करनी पड़ती है। जो चौहान कहता है बीबी के मकबरे के नीचे हिंदू मंदिर है। अध्यक्ष महोदय, औरंगजेब की कब्र के नीचे कुछ नहीं है, वहां जाओ उनकी मजार पर पेशाब करो। दोस्तों, महाराष्ट्र के औरंगाबाद में जिस तरीके से सुदर्शन न्यूज चैनल के दंगाई पत्रकार सुरेश चव्हाड़के ने जहर उगला है, उसका असर अब साफ तौर पर देखने को मिल रहा है। जिसकी तस्वीरें सड़क से सामने आ रही हैं, तो वहीं इसकी तस्वीरें विधानसभा से भी सामने आने लगी है, जहां इसके बयान के बाद किस तरीके का माहौल औरंगाबाद में बनाने की कोशिश हुई है, अब इस पर चर्चा का बाजार गर्म हो चुका है। क्योंकि जिस तरीके से इसने औरंगाबाद के नाम को मिटाने की बात की, उस पर तमाम लोग सवाल खड़े कर रहे हैं। जहां औरंगाबाद में औरंगजेब की मजार को लेकर के बेहुदा टिप्पणी इसके द्वारा की गई है। पहले इसकी बेहुदा टिप्पणी पर नजर डालिए। नगर में उसको जब मारा तो उसकी डेड बॉडी भी, मैं तो इतिहासकारों को चुनौती देता हूं कि वो संशोधन करे। ये जो कब्र है इसके नीचे कोई है ही नहीं है, क्योंकि लादेन के साथ अमेरिका ने जो किया था, मराठों ने औरंगजेब के डेड बॉडी के साथ तब किया था, गायब कर दिया था। और वो कब्र फिर भी इसलिए रखनी चाहिए कि 15 लाख की सेना लेकर आने वालों के साथ मराठा क्या करते हैं ये पता चले। लेकिन वहां पर कौन जाए, ज्यादा से ज्यादा हो जाए जिसको ये करने के लिए टांग ऊपर करनी पड़ती है। इसके सिवा जो जाएगा वो इंसान नहीं। तो दोस्तों, आपने सुना कि किस तरीके से ये औरंगाबाद में औरंगजेब की मजार को लेकर के अभद्र भाषा का प्रयोग कर रहा है। दरगाह को मानने वाले लोगों का अपमान कर रहा है, जहां ये इशारा करता है कि औरंगजेब की मजार तो वहां है ही नहीं, वहां जाकर के लोग पेशाब करें। इसके बयान के बाद इसका असर विधानसभा में देखने को मिला। किस तरीके से विधानसभा के अंदर अबू आसिम आजमी भड़क चुके हैं, पहले इस वीडियो पर नजर डालिए। अध्यक्ष महोदय, कल औरंगाबाद में जो मोर्चा हुआ है उसका परमिशन नहीं है, और उस परमिशन वहां कहा जा रहा है, जो चौहान कहता है बीबी के मकबरे के नीचे हिंदू मंदिर है। अध्यक्ष महोदय, औरंगजेब की कब्र के नीचे कुछ नहीं है, वहां जाओ उनकी मजार पर पेशाब करो, ऐसा भाषण करता है और परमिशन नहीं है। क्या सरकार सोई हुई है? क्या सरकार के पास, क्या सरकार इस पर कार्रवाई नहीं कर सकती? अध्यक्ष महोदय, 1 लाख लफ्ज जिहाद का नाम लेने की वजह से महाराष्ट्र के एक जिले में रोजाना सकल हिंदू समाज का मोर्चा हो रहा है। तो दोस्तों, आपने सुना महाराष्ट्र विधायक अबू आसिम आजमी को, जो महाराष्ट्र विधानसभा में सुरेश चव्हाड़के का नाम लेते हुए ये कहते हुए सरकार को नजर आए कि इस रैली की जो कल वहां की गई है, जिसमें चव्हाड़के औरंगजेब की मजार पर पेशाब करने का ऐलान कर रहा है, इस रैली की अनुमति दी ही नहीं गई थी। सरकार इस पर आंखें मूंदे क्यों बैठी हुई है? इसके ऊपर कड़ा एक्शन क्यों नहीं लेती, जहां मुसलमानों के खिलाफ लगातार जहर उगलने का काम किया गया है? और सिर्फ सुरेश चव्हाड़के के बयान का असर विधानसभा के अंदर ही नहीं, सड़कों के ऊपर भी देखने को मिल रहा है। कैसे ऐलान किया था सुरेश चव्हाड़के ने, इस बयान पर नजर डालिए। अभी कल से आप लोग क्या करेंगे, तो जिस भी दुकान के ऊपर औरंगाबाद लिखा है, वहां से सामान नहीं खरीदेंगे। औरंगजेब के पिल्लों का आर्थिक बहिष्कार करेंगे। तो दोस्तों, आपने देखा कि सुरेश चव्हाड़के किस तरीके से औरंगाबाद जिसके ऊपर लिखा हुआ है उसका बहिष्कार करने की मांग कर रहा है।
और अब जो औरंगाबाद से वीडियो आ रहा है, इस वीडियो पर नजर डालिए। तो दोस्तों, आपने देखा कि किस तरीके से ये गुंडे जो हैं एक शौचालय के ऊपर, जिसके ऊपर औरंगाबाद लिखा हुआ है, उस बोर्ड को तोड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि ये तो इसकी नफरत की फैलाई हुई आग है जो अब सड़क पर दिख रही है, जिसका ऐलान ये कल मंच से करके गया था। और किस तरीके से माहौल इसने खराब किया है, इसका असर अब मुस्लिम परिवारों पर भी दिखने को मिला, जहां औरंगाबाद को लेकर के एक मुस्लिम बच्चे ने एक टिप्पणी लिखी, उसके बाद तमाम हिंदूवादी संगठन के नेता उसके घर और उसके परिवार वालों को धमकाने पहुंच गए कि यहां जल्द से जल्द गांव छोड़ करके भाग जाए। आपको बता दें कि मुगल बादशाह औरंगजेब से संबंधित एक पोस्ट डालने पर महाराष्ट्र में हिंदूवादियों ने मुस्लिम बच्चे के परिवार को जल्द से जल्द गांव छोड़कर जाने की धमकी दी है। मामला कोल्हापुर स्थित सावर्दे का है, जहां मोहम्मद मोमिन नामक एक बच्चे ने औरंगजेब की तारीफ से संबंधित एक पोस्ट शेयर की थी, जिस पर काफी लोगों ने अपने कमेंट दिए। इसी बात से नाराज हिंदूवादियों ने बच्चे के परिवार को गांव छोड़ने की धमकी दे दी। सोशल एक्टिविस्ट कुंदन ने इस घटना के बारे में विस्तार से बात करते हुए कहा कि कोल्हापुर के सवर्दे गांव के किशोर मोहम्मद मोमिन ने एक वीडियो पोस्ट किया, जिसमें उसने औरंगजेब की तारीफ की। ये बात कोल्हापुर के हिंदुत्व ब्रिगेड को अच्छी नहीं लगी, जिससे नाराज होकर उन्होंने ग्राम पंचायत को बच्चे और उसके परिवार को गांव से बाहर निकालने की धमकी दी थी। इस मामले पर गांव के सरपंच ने बहादुरी दिखाते हुए उनकी मांग को ठुकरा दिया। इससे हिंदुत्व ब्रिगेड और नाराज हो गया तथा पूरे गांव को बंद कर दिया गया है। हिंदुत्व ब्रिगेड ने रविवार तक परिवार को गांव से बाहर निकलने के लिए सरपंच को अल्टीमेटम दिया है, नहीं तो अगले हफ्ते एक बड़ा विरोध प्रदर्शन करने की चेतावनी दी है। मोहम्मद मोमिन और उसके परिवार का गांव में चीनी की बोरी का गोदाम था। हिंदुत्व ब्रिगेड द्वारा उनके गोदाम और टेम्पो में आग लगा दी गई है। इस मामले में एक की गिरफ्तारी नहीं हुई है। कुंदन आगे बताते हैं कि इस मामले में गिरफ्तारी हुई है और ये लोग मोहम्मद मोमिन के गोदाम में आग लगाने वाले नहीं हैं। ये वे लोग हैं जो सरपंच मोहम्मद मोमिन के परिवार को गांव से बाहर निकालने की धमकी दे रही हैं। बल्कि कोल्हापुर पुलिस ने मोहम्मद मोमिन को भी गिरफ्तार कर लिया है, जिसकी तस्वीरें लोगों के सामने आ रही है, जहां ये लोग औरंगजेब की दरगाह का अपमान करें। इनको खुला लाइसेंस है, जहां उनको मानने वाले लोग उनके समर्थन में पोस्ट कर दें तो उन्हीं लोगों को गिरफ्तार कर रही है महाराष्ट्र पुलिस। और सलाम है ऐसे सरपंच को जिन्होंने हिंदुत्व ब्रिगेड की उस बात को नकार दिया जिस तरीके से उन लोगों ने धमकी दी सरपंच को। और जब सरपंच एक खुद हिंदू होकर के उनकी बात मानने को तैयार नहीं हुआ तो किस तरीके से आगजनी करते हुए ये लोग दिखाई दिए हैं। क्योंकि कुछ दिन पहले ही औरंगाबाद का नाम बदले जाने को लेकर के औरंगाबाद के सांसद AIMIM से इम्तियाज जलील ने धरना प्रदर्शन किया था और उस धरने प्रदर्शन के दौरान उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि हम अभी औरंगाबाद का नाम बदले जाने का जो ऐलान किया गया है उस धरने को खत्म कर रहे हैं। और वो सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि औरंगाबाद में लगातार माहौल खराब करने की कोशिशें की जा रही हैं और जिसका असर अब दिखने लगा है। मैं ऐसी ही तस्वीरों से आपको रूबरू कराता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।